वाह, नहीं मैं बर्ड वाला ही करती हाँ हूँ, ये बर्ड, वाला अब कोयल वाला सुनाओ, मैं वो कौवा उसको रहने दो। मैं कौवा भी कर सकती हूँ। कैसे? सब शाम को मैं सब कौवों को बुला सकती हूँ। मैंने एक वीडियो इंस्टाग्राम पे शेयर किया था एंड वो सब क्रोज बहुत स्मार्ट है एंड आई डोंट नो शाम को वो लोग क्या करते हैं, इकट्ठा होते हैं एक जगह, फिर उड़ के यहाँ सब इकट्ठा होते हैं। आई एम स्टिल ट्राइंग टू फिगर वो कुछ नहीं खेल, मैं जुगलबंदी करती हूँ हाँ उनके साथ। तो सपोज आई स्टार्ट ऑफ एट, फिर वो करती है, तो फिर वो एंड वो बहुत हाई लेके जाती है, बट मैं रुक जाती हूँ, मुझसे वो सुर नहीं पकड़ा जाता। पर और कोयल से बहुत सारी पक्षियों की आवाज जो इकट्ठा हाँ इकट्ठा पक्षी, आती है। दैट यू हैव टू क्लोज योर आइज अदरवाइज यू वोंट ओके बिलीव ठीक इट्स है, वी नॉट वाचिंग यू।